अब दोस्तों आज मैं एक जर्नी करूंगा दोस्तों। जो मेरी जर्नी होगी वो अपना लुधियाना से लेकर चंडीगढ़ तक होगी। और दोस्तों ये दोस्तों ये ट्रेन का नंबर है अपना 02926 अमृतसर बांद्रा टर्मिनस पश्चिम एक्सप्रेस कोविड-19। और आप देख सकते हैं दोस्तों विद वेब 7 लोकोमोटिव है और बठोदरा शेड का। और चलिए दोस्तों मैं अपने कोच की तरफ बढ़ता हूँ। और जो आप देख सकते हैं दोस्तों ये अपना दोस्तों हमारा कोच है दोस्तों। जो आप कोच का इंटीरियर देख सकते हैं और दोस्तों ये अपना मिरर है, जो मिरर देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों ये अपना टॉयलेट है इस ट्रेन का। और दोस्तों इस कोच का दोस्तों अपने इंटीरियर तो देख लिया। अभी चलिए दोस्तों जब ट्रेन अपना चलेगी तब मैं आपको दिखाऊंगा। और की तू वीडियो बनाने लग रहा है? ब्लॉगर है भाई, ब्लॉगर। अच्छा नहीं तो जा इधर से भी व्यू देख सकते हैं। और वैसे दोस्तों मैंने अपना मोगा टू लुधियाना ट्रेन का जर्नी भी की हुई है दोस्तों। उस ट्रेन का लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। जब जगराऊं ब्रिज देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको ट्रैक के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। और दोस्तों वो सामने दोस्तों अपना दोस्तों अपना डीजल सेट इलेक्ट्रिकल सेट को जाता है। और आप देख सकते हैं दोस्तों कितने सारे अपने WDM3 लोकोमोटिव खड़े हुए हैं। और दोस्तों जो अपना पहला ट्रैक लुधियाना जंक्शन से जाता है दोस्तों वो अपना फिरोजपुर को जाता है वाया जगराऊं मोगा तलवंडी फिरोजशाह होकर अपना फिरोजपुर कैंट को पहुंचता है दोस्तों। दूसरा वाला ट्रैक वो अपना धूरी जंक्शन को जाता है दोस्तों। वो सामने देख सकते हैं फर्स्ट ट्रैक जैसा कि मैं आपको बता रहा था दोस्तों जो अपना सेकंड ट्रैक है वो अपना धूरी जंक्शन को जाता है वाया गिल जसोवाल किला रायपुर अहमदगढ़ होकर अहमदगढ़ मलेरकोटला हिम्मताना होकर धूरी जंक्शन को पहुँचता है दोस्तों। और दोस्तों जो अपना जिस ट्रैक पर हम जा रहे हैं दोस्तों ये वाला ट्रैक अपना अम्बाड़ा को जाता है वाया डंडारी कला सानेवाल दराहा खन्ना जामा पहल सरान जंक्शन राजपुरा जंक्शन होकर अपना अम्बाड़ा कैंट जंक्शन पहुंचता है दोस्तों। जब जैसा कि आप देख सकते हैं। और
चाय भैया चाय चाय वैसे तो दोस्तों मैंने अपना सामनेवाल रेलवे स्टेशन का लेटेस्ट ओवरव्यू बनाया हुआ है, उस रेलवे स्टेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों। और दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ट्रेन आप दोस्तों अपने ट्रैक चेंज कर रही है। और दोस्तों जो वाया अपना लाल किला समराला खमाणों न्यू मरिंडा होकर खरड़ S.S नगर महाली होकर अपने चंडीगढ़ को जाएगी दोस्तों। और जब स्टेशन देख सकते हैं और दोस्तों भी अपना सामने वाला रेलवे स्टेशन है ट्रैक चेंज कर लेंगे दोस्तों। और दोस्तों जो अपना साथ वाला ट्रैक डबल ट्रैक है दोस्तों, जो वो अपना अम्बाला को जाता है जैसा कि मैंने आपको बताया था। और दराहा जामा पैर खन्ना सरन जंक्शन राजपुरा जंक्शन होकर अम्बाला कैंट को पहुंचता है दोस्तों। और दोस्तों वो अपना कुछ ट्रेनों के लिए बना हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों भी अपना ट्रैक चेंज कर लिया है जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। और
लाल कला रेलवे स्टेशन को स्किप करेंगे। वैसे तो दोस्तों मैंने लाल कला रेलवे स्टेशन का ओवरव्यू किया हुआ है, इस रेलवे स्टेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लाल कला रेलवे स्टेशन का। और दोस्तों अभी हम अपना समराला रेलवे स्टेशन को स्किप करेंगे दोस्तों। और रेलवे स्टेशन आने वाला होगा तब मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। और दोस्तों अभी अपना खमाणु रेलवे स्टेशन को स्किप करेंगे दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और
स्टेशन का बोर्ड देख सकते हैं खमाणों। और दोस्तों जो अपना नेक्स्ट स्टॉप है वो अपना दोस्तों अपना एस.एस. नगर महाली है दोस्तों। आगे अपना रेलवे स्टेशन न्यू मरिंडा रेलवे स्टेशन को स्किप करेंगे और जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। और जो अपना न्यू मरिंडा रेलवे स्टेशन के ट्रैक अलग होते हैं। एक तो दोस्तों अपना चंडीगढ़ को जाता है दोस्तों वाया खरड़ एस.एस. नगर महाली होकर चंडीगढ़ को पहुंचता है। दूसरा वाला दोस्तों वो अपना जो अपना सरहद जंक्शन से ट्रैक अलग होता है वाया फतेहगढ़ साहब। रूपनगर होकर दोस्तों अपना नंगल डैम की तरफ जाता है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और दोस्तों बड़ी भीड़ से व्यू देख सकते हैं दोस्तों। हमारी ट्रेन दोस्तों अपना कर्व ले रही है। और
मैं अपना मरिंडा जंक्शन बाईपास ट्रैक भी दिखाऊंगा दोस्तों आपको। और यही वाला ट्रैक दोस्तों अपना मरिंडा जंक्शन से की तरफ जा रहा है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं यार। दोस्तों यही वाली अपना मरिंडा जंक्शन बाईपास ट्रैक है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और मैं आपको दिखा रहा हूँ। और चाहिए दोस्तों जब अपना खरड़ रेलवे स्टेशन आने वाला होगा तब मैं आपको दिखाऊँगा। और दोस्तों जो अपने खरड़ रेलवे स्टेशन को स्किप करेंगे दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और जब वो देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों जब अपना नेक्स्ट स्टेशन आने वाला है दोस्तों मोहाली रेलवे स्टेशन, तब मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। और दोस्तों अभी अपना मोहाली रेलवे स्टेशन पर अराइवल करेंगे दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और सामने की बिल्डिंग देख सकते हैं रेलवे स्टेशन की दोस्तों। काफ़ी अच्छा रेलवे स्टेशन है मोहाली रेलवे स्टेशन दोस्तों। और ना बैग ही वैसे बैग में दिक्कत हुआ फोन लीड मैंने बैग में पाली फोन है, उसके पीछे पैसे हैं मोहाली भैया। तो दोस्तों भी अपना मोहाली रेलवे स्टेशन पर आ चुके हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। जब आप मोहाली रेलवे स्टेशन का बोर्ड देख सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों ट्रेन अपना 2 मिनट का ही दोस्तों हॉल्ट है ट्रेन का, जैसा कि आप देख सकते हैं। और चलिए दोस्तों जब ट्रेन अपना चलेगी तब मैं आपको दिखाऊंगा। और तो दोस्तों भी अपना मोहाली रेलवे स्टेशन से डिपार्चर ले चुके हैं दोस्तों। आगे अपना हमारी डेस्टिनेशन है चंडीगढ़, जहां तक दोस्तों मैं अपना जर्नी कर रहा हूं। और
और चलिए दोस्तों, जब अपने चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन आने वाला होगा तब मैं आपको दिखाऊंगा। और दोस्तों अभी आप अपने चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन पर अराइवल करेंगे दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और मैं आपको दिखाऊंगा तो दोस्तों, जो अपने चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन से रूट अलग होते हैं, मैं आपको उनके बारे में भी बताऊँगा। और दूध फ्रूटी मैंगो माया ले दूध फ्रूटी और दोस्तों यही वाला ट्रैक दोस्तों अपना कालका की तरफ जा रहा है, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। और मैं आपको दोस्तों दिखा रहा हूँ, सामने वाला दोस्तों ट्रैक अपना कालका की तरफ जाता है दोस्तों। और तो जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, अपने चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन पर अराइवल ले रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको ट्रैक के बारे में बता देता हूँ दोस्तों। एक तो अपना दोस्तों कालका की तरफ जाता है, जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था दोस्तों। और दूसरा वाला दोस्तों अपना लुधियाना जंक्शन की तरफ जाता है वाया न्यू मरिंडा, S.S नगर मोहाली, सानेवाल, डंडारी कलां होकर दोस्तों अपना न्यू लुधियाना जंक्शन पहुँचता है। तीसरा वाला ट्रैक दोस्तों वो अपना अम्बाड़ा की तरफ जाता है। और दोस्तों आप देख सकते हैं वेब 7 धुकलकावा साइड का दोस्तों कोई अपना ट्रेन खड़ी हुई है। और दोस्तों वो वेब 5 देख सकते हैं। और गाजियाबाद साइड का दोस्तों, और साथ ही में दोस्तों अपना WD4 लोकोमोटिव खड़ा हुआ है। और दोस्तों मुझे लगता है दोस्तों वो अपना कालका न्यू दिल्ली शताब्दी खड़ी हुई है। और मैं आपको दोस्तों उस ट्रेन का बोर्ड भी दिखाऊंगा। और जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों शताब्दी एक्सप्रेस। और दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों अपना एलिवेटर से लगे हुए हैं। और चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन देखिए दोस्तों, अपना साफ़ सफाई के मामले में दोस्तों कितना अच्छा रेलवे स्टेशन है दोस्तों। और
साथ दोस्तों ये वाली जर्नी मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वाली जर्नी आपको पसंद आएगी और इसी की तरह और वीडियो देखते रहिए। मेरे चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब और सपोर्ट कीजिए दोस्तों। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड मे गॉड ब्लेस यू ऑल।